एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय अनदर व्लॉग। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे, आबाद रखे। आपके घर में जितनी परेशानियां मुसीबतें हैं अल्लाह पाक उनको दूर फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह जी, आपकी दुआओं से मैं भी ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। आप लोगों से करूँगी कुछ बातें शेयर और साथ साथ जो है अपना काम भी करूँगी। तो आज मैंने जो है ना अपनी ये सीविंग मशीन है, काफ़ी टाइम से गंदी पड़ी थी, तो इसको मैं धूप लगवा रही थी और इसकी क्लीनिंग करूँगी और साथ ही साथ आप लोगों से कुछ बातें शेयर करूँगी। कुछ आइडियाज़ हैं जो मैंने आप लोगों से शेयर करने हैं स्मॉल बिज़नेस के, जो हम अपने घर बैठकर आराम से, वो लेडीज़ जो बाहर निकलकर मेरी तरह काम नहीं कर सकती, जिनको या तो परमिशन नहीं होती या बच्चों का इशू होता है, बच्चों को कहाँ छोड़ें, सौ मसले मसाइल। तो उनके लिए कुछ जो है मैंने आइडियाज़ लाई हूँ जो मैं आप लोगों से शेयर करूँगी। हो सकता है आप लोगों को मेरे कुछ आइडियाज़ कोई एक दो पसंद आ जाएँ। इस तरह के हमारे मुल्क के हालात हैं ना, तो यहाँ पर घर का हर एक फ़र्द भी काम करे ना, तब भी गुजारा करना बहुत मुश्किल हो रहा है। ख़ासकर जो आजकल बिजली के बिल आ रहे हैं, जिसकी वजह से सब लोग ही परेशान हैं। जिससे पूछो तो वो रो रहा है कि हमारा 20,000 बिल आया, 30,000 आया, टैक्स वगैरह लगाए हुए हैं गवर्नमेंट ने हमारी, और अच्छे खासे बिल जो हैं भेज रहे हैं। और एक गरीब बंदा जो है ना, उसका पे करना बड़ा मुश्किल है। जो इनके घरों में 2 टाइम की रोटी भी बड़ी मुश्किल से इंतज़ाम होता हो, 2 टाइम खाने का, तो वो लोग बिल पे करेंगे या घर के बाकी अखराजात वगैरह उठाएंगे, घर के रेंट देंगे, क्या करेंगे? बहुत मुश्किल वक्त है। बहुत ही सोचने की बात है कि एक आम शहरी, एक गरीब शहरी जो है बिजली गैस के बिल पे करेगा या घर का बाकी राशन वगैरह पूरा करेगा या स्कूल की फ़ीसिस, बच्चों को भी तो पढ़ाना है ना। तो एक ये जो मेरे मर्द हजरात भाई हैं, इनके लिए, मेरे हस्बैंड हो गए, इन सब के लिए बहुत मुश्किल है ये सारा कुछ अकेले पूरा करना। तो हम औरतों को चाहिए कि हम उनकी पूरी तरह से जो है सपोर्ट करें, चाहे किसी तरीके से भी कोई भी काम करें हम, लेकिन कोशिश ज़रूर करें कि अगर 2 टाइम का खाना वो ला रहे हैं तो एटलीस्ट हम तीसरे टाइम का खाने की कोशिश हम खुद भी कर सकती हैं। अल्लाह पाक ने औरत के हाथ में भी सब कुछ दिया है। जितनी मेहनत औरत घर के बाकी कामों में करती है, अगर थोड़ा सा टाइम निकाल कर हस्बैंड की हेल्प करेगी या सपोर्ट करेगी ना, तो उसमें अल्लाह अपनी बरकत डालेंगे और दोनों मिलकर जो है अपने बच्चों का मुस्तकबिल के बारे में सोचें और उनकी हेल्प करें और कोशिश करें कि बेहतर से बेहतर घर के हालात हो जाएं। अगर आप मिलकर सपोर्ट करेंगी अपने हस्बैंड की या घर वालों की, तो यकीन करें घर में बहुत सुकून और सलूक इत्तेफाक पैदा होगा। तो मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि ये छोटी छोटी चीज़ें ही, चाहे स्टिचिंग कर लें, चाहे कोई भी काम करें जो आपको अच्छा लगता हो। आजकल जो है यूट्यूब का दौर है, यूट्यूब बना लें, चैनल बना लें। और भी अगर आपको कुछ आइडियाज़ वगैरह चाहिए हों तो आप जाकर सर्च कर लें, जो इजी लगेगा, जो बग़ैर इन्वेस्ट के काम आपको अच्छा लगता है वो कर लें। तो इससे आपके हस्बैंड की सपोर्ट भी हो जाएगी, आपका घर का निज़ाम बहुत अच्छे से चलेगा और सुकून होगा, इत्तेफाक होगा, आप किसी पर बोझ नहीं होंगे। सबसे बड़ी बात, आपके अपने हाथ में पैसा होगा तो जो ख्वाहिशात, जो आपकी मर्ज़ी की जो चीज़ें होंगी, जो शॉपिंग करना चाहेंगी, तो इसके लिए आपको शोहर या भाई या बाप के आगे हाथ नहीं फैलाना पड़ेगा इंशाल्लाह। तो मेरे पास कुछ आइडियाज़ हैं, उम्मीद है कि आप लोगों को कोई ना कोई ज़रूर पसंद आएगा और आप लोग ज़रूर कोशिश करेंगे। तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। सबसे पहले मेरी रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें और फ्रेंड एंड फैमिली में जो है शेयर भी कर दें। आप सबकी सपोर्ट का बहुत शुक्रिया। तो जी, यहाँ पर मेरे पास सबसे पहले जो आइडिया है वो ये है कि जिस तरह मैं कट पीसीज लेकर स्टिचिंग करके आगे सेल करती हूँ, इसी तरीके से आप लोग भी जो है कट पीस लेकर आएँ। कोई अपने मोहल्ले या शहर में देख लें जहाँ आपको इजीली मिल जाते हों कट पीस, जहाँ से सस्ते मिल जाते हों, ठीक है, वो ले लें आप। और घर में अच्छी सी डिज़ाइनिंग, अगर आपको स्टिचिंग आती है तो अच्छी सी डिज़ाइनिंग जो है वो कर लें और उसका छोटा सा अपना एक कमरे में रख लें।
सिलाई मशीन रख लें और सुबह उठ के नमाज़ वगैरह पढ़ के घर के काम कंप्लीट करके तो आप अपने छोटे बच्चियों के जो हैं कपड़े स्टिच करना शुरू कर दें, चाहे फ़्रॉक हैं, कमीज़ शलवार हैं। और अगर आपको स्टिचिंग नहीं आती तो सबसे पहले आप कुछ दिन की ट्रेनिंग ले लें, 1-2 महीने की, और साथ ही साथ आप यूट्यूब पे भी सीख सकते हैं इजीली। आजकल तो कोई मुश्किल काम नहीं है, तो साथ ही साथ जो है आप स्टिचिंग सीखें भी और आगे आप सिलाई भी कर सकते हैं और आप सिखा भी सकते हैं। एक हो गया। दूसरा, आप लोगों के पास ये ऑप्शन भी है, मेहनत करने में कोई हर्ज नहीं है। आप अपने एरिया में ऐसे लोग देखें जो ये सर्विस जिनके लिए ज़रूरी हो, जो ये लेना चाहते हैं। स्पेशली वो लेडीज़ जो बाहर काम कर रही हैं उनको तो ज़रूरत होगी और इसमें कोई बुराई नहीं है। आप लॉन्ड्री का काम करें, आपके घर में वॉशिंग मशीन है, बिजली है, पानी है, आप लोगों से कपड़े वगैरह ले आएँ तो उनको वॉश करके और प्रेस करके आयरन जब आप करेंगी उसके अलग चार्जेस लीजिएगा करके, तो उसका काम भी आप लोग ट्राई कर सकते हैं। ऑलरेडी मेरी जानने वाली हैं, वो ये काम कर रही हैं और बहुत ज़्यादा उनको जो है ना इसमें फ़ायदा हुआ है। उनको भी किसी ने बताया था तो उन्होंने ये काम स्टार्ट किया, तो मुझे उस दिन बता रही थी कि उन्हें काफ़ी फ़ायदा हुआ, तो मैंने सोचा मैं आप लोगों से भी शेयर करूं। नंबर 3 पे जो मैं ऑप्शन आपको दूंगी वो ये है कि आप किसी होलसेल मार्केट चले जाएं जहां पर मसाला, तो आप 1-1 किलो के हिसाब से या आधा किलो हिसाब से भी आप सुरख मिर्चें, हल्दी वगैरह, गरम मसाला पाउडर, इस तरह की चीज़ें लाकर आप जो यहाँ पर आपके नज़दीक करियाना स्टोर्स हैं इनसे जाकर बात कर लें और 10-20 रुपए के जो साशे मिलते हैं, 30 रुपए के भी मिलते हैं, ऐसे साशों में पैक करके तो आप वहाँ पर डिलीवर कर दें, तो ये भी बेस्ट ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर 4 ये है मेरे पास आपके लिए कि आजकल हर एक जो लड़की है उसको वाइटनिंग क्रीम का बहुत ज़्यादा होता है कि वाइटनिंग क्रीम हो, तो वाइटनिंग क्रीम घर पर बनाएं। फार्मूला क्रीम सारी अपने घर पर आप तैयार करें साफ़ सुथरे तरीके से, और बाहर के रेट की निस्बत आप थोड़े कम रेट में जो है ना सेल करें, तो उसमें भी आपको काफ़ी प्रॉफिट होगा। अगला ऑप्शन जो मेरे पास है बड़ा ही अमेजिंग है, वो ये कि आप देसी खाने जो हॉस्टल हो गए या कोई ऑफिसेज वगैरह हो गए इस जगह पर डिलीवर करें, देसी खाने बनाएं, देसी चपातियाँ बनाएं घर पे रोटियाँ बनाकर, तो वो भी आप आगे सेल कर सकते हैं। 2-4 जगह पर आप पार्सल बनाकर तो बेच सकते हैं। बहुत इजी काम है ये। फ्रोज़न आइटम आपको आते हैं, अगर आपकी कुकिंग अच्छी है तो उसका भी छोटा सा ऑप्शन भी जो है बेस्ट रहेगा। अगर आप ट्राई करें तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। लास्ट आइडिया आपको मैं ये रिकमेंड करूँगी कि जो आपके एरिया में आप लोगों ने देखा होगा आजकल सेल लगती है 50-50 की, उसमें ज्वेलरी होती है, क्रॉकरी का कुछ ना कुछ सामान होता है, काफ़ी सारी ऐसी आइटम्स होती हैं जो हम लोग देखकर बड़े खुश भी होते हैं और बड़ी अच्छी भी लग रही होती हैं। लोग ये भी कर सकते हैं कि आप किसी होलसेल मार्केट जाएं या किसी फैक्ट्री जाएं, वहाँ से थोड़ा बहुत माल उठाएं और घर पर ही ये इजीली कम इन्वेस्टमेंट में आप स्टार्ट कर सकते हैं जो ज़्यादा प्रॉफिट देगी। तो ये थे मेरे आइडियाज़, उम्मीद है कि आप लोगों को पसंद आए होंगे। अगर आपकी फैमिली वाले परमिशन नहीं देते या नहीं आपकी सपोर्ट करते कि आप कोई काम करें आगे जाएं, तो उन्हें एतमाद में लें, उनको भरोसा दिलाएं कि आप लोग कर सकते हैं और करके दिखाएंगे और घर की सपोर्ट करेंगे और घर को भी टाइम देंगे। होता है कई लोगों को होता है कि अगर आप बाहर के काम करेंगे तो घर में तवज्जो नहीं देंगे, बच्चों पे तवज्जो नहीं देंगे, तो इस वजह से भी परमिशन नहीं मिलती। तो आप टाइम की सेटिंग करें, टाइम टेबल बनाएं, सुबह उठ के नमाज़ वगैरह पढ़ के बच्चों को स्कूल भेज के घर के काम कंप्लीट करके, तो आप जो है ना सुबह भी 2-3 घंटे स्टिचिंग भी कर सकते हैं और दिन को भी कर सकते हैं जब वो ट्यूशन पारे के लिए गए हों तब। तो अपने टाइम की सेटिंग करें, हर काम एक औरत कर सकती है, करके दिखाएं, मजबूत बने, ताकि हमारी आने वाली जो न्यू जनरेशन है वो भी हमसे सीखे और वो भी सुस्ती का मुजाहरा ना करे, हमें देखकर कुछ सीखे और एक्टिव हो, लेज़ी ना हो, ताकि वो अपने फ्यूचर को ब्राइट कर सकें। तो इंशाल्लाह किसी नेक्स्ट व्लॉग में फिर आप लोगों से मुलाकात होगी। आई होप आप लोगों को मेरे ये कुछ छोटे से आइडियाज़, छोटी सी कोशिश पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जो है ना मुझे ज़रूर बताइएगा। मैं आप सबके कमेंट्स का वेट कर रही होती हूँ और बहुत मैं आप लोगों के कमेंट्स से मोटिवेट होती हूँ। तो प्लीज़ सुस्ती ना किया करें, ज़रूर जो है कमेंट भी किया करें और सब्सक्राइब शेयर भी किया करें। आप सबकी सपोर्ट का बहुत शुक्रिया। फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।